दोस्तों, फाइनली इस पार्ट में हमें पता चलता है कि जोवान की फैमिली और आनिंग की फैमिली के बीच क्या प्रॉब्लम है। हमें फ्लैशबैक में बताया जाता है कि दोनों फैमिलीज पहले एक दूसरे के बहुत क्लोज थी। एक दिन जोवान आनिंग और उसकी बड़ी बहन आनशिन के साथ पार्क में खेल रहा था। जोवान अपने हाथों में टेडी बियर लिए हुए था, तो आनशिन उस टेडी बियर को जोवान से छुड़ाने की कोशिश करती है। आनशिन तालाब के पास खड़ी हुई थी, तो जब वो जोवान से टेडी बियर छुड़ाती है तो वो छोड़ देता है, जिस वजह से आनशिन तालाब में गिर जाती है। ये देखकर यंग जोवान और आनिंग दोनों शॉक्ड हो जाते हैं। जोवान तालाब में जंप करता है आनशिन को बचाने के लिए, जबकि आनिंग भाग कर जाती है अपने पेरेंट्स को ये बात बताने के लिए। आनिंग को सबसे पहले जोवान की मॉम मिलती है और वो उन्हें सब बता देती है। जोवान की मॉम भागकर तालाब के पास जाती है और उसमें जंप करके जोवान को बचा लेती है। जब ये बात आनशिन के पेरेंट्स को पता चलती है तो वो भी तालाब के पास पहुंचते हैं और देखते हैं कि जोवान की मॉम ने अपने सन को बचा लिया, पर आनशिन को नहीं। आनशिन तालाब में डूब चुकी थी और उन्हें लगा कि आनशिन तालाब में जोवान की वजह से डूबी है, तो यही रीजन है जिस वजह से आनिंग की मॉम जोवान को हेट करती है, जबकि आनशिन की डेथ एक्सीडेंटल थी। देन प्रेजेंट में हम देखते हैं कि प्रोफेसर जो अगेन मेडिकल स्टूडेंट्स की क्लास अटेंड करने आती हैं और वो स्टूडेंट से कहती हैं कि आप सभी ने गलत समझ लिया था कि मैं शाओमैन के अगेंस्ट हूँ, इसलिए मैं सिर्फ उससे ही क्वेश्चन पूछ रही थी। सच तो ये है कि आप सभी मेडिकल के स्टूडेंट्स हो, इसलिए आपको मेडिकल साइंस की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आपकी नॉलेज पर ही पेशेंट की लाइफ और डेथ डिपेंड होती है। देन वो अगेन शाओमैन से क्वेश्चंस पूछते हैं और उसे एनाटॉमी डायग्राम बनाने को कहती हैं। जोवान अपनी मॉम से बोलने ही वाला होता है कि वो शाओमैन की इंसल्ट ना करे, पर उसके बोलने से पहले ही वो बोलती है कि जो क्वेश्चंस मैंने शाओमैन से पूछे हैं वो सिलेबस में हैं। शाओमैन जोवान को बैठने को कहती है और बोर्ड पर जाकर करेक्ट डायग्राम बनाती है। जोवान ये देखकर खुश होता है और यांग भी, पर लीना ना जेलस होती है क्योंकि वो समझ जाती है कि यांग अभी भी शाओमैन को ही लाइक करता है। देन नून के टाइम जोवान अपनी मॉम से मिलने घर जाता है और उनसे कहता है कि वो शाओमैन के लिए प्रॉब्लम क्रिएट ना करे, तो उसकी मॉम कहती है ठीक है, तुम शाओमैन से ब्रेकअप कर लो, मैं उसके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करूंगी और वापस अमेरिका चली जाऊंगी। जोवान उनसे कहता है मैंने बचपन में सुन लिया था कि आप मुझे किस वजह से अकेला छोड़कर अमेरिका चली गई थी। मुझे पता है आज तक आप मेरे साथ अपने गिल्ट की वजह से नहीं रही। आपको गिल्ट फील होता है क्योंकि आपने उस टाइम आनशिन की जगह मुझे बचाया, जबकि तालाब में वो आपके नियर थी। उस टाइम आपने अपने बेटे को बचाने का डिसीजन लिया और उसी टाइम से आप अपने गिल्ट के बोझ के तले दबी हुई हो, पर अब आप मेरा यूज कर रही हो अपने गिल्ट के लिए पे करने को। तभी तो आप चाहती हो कि मैं ना चाहते हुए भी आनिंग के साथ रहूं, पर मैं आपको बता देता हूं कि मैं शाओमैन से ब्रेकअप नहीं करूंगा, क्योंकि उसकी वजह से मैं उस पास्ट इंसिडेंट से बाहर निकल पाया, और अगर शाओमैन मेरी लाइफ में ना होती तो मैं कभी अपनी लाइफ में खुशी नहीं ढूंढ पाता। और जो आनशिन के साथ हुआ उसके लिए मुझे भी बुरा लगता है कि उस टाइम आपने आनशिन की जगह मुझे क्यों बचाया। अपनी मॉम को इतना सुनाकर जोवान चला जाता है। अब जोवान की मॉम को और ज्यादा गिल्ट फील होता है, क्योंकि उन्हें रियलाइज होता है कि जोवान भी उस एक्सीडेंट के बाद से ही अपने गिल्ट के नीचे दबा हुआ है। देन जोवान की मॉम उसे कॉल करती है तो वो फोन रिसीव नहीं करता, जिससे वो बहुत घबरा जाती है और वो शाओमैन से जोवान को ढूंढने को कहती है। यूनिवर्सिटी में शाओमैन जोवान को हर जगह ढूंढती है, पर वो उसे नहीं मिलता और उसका कॉल रिसीव भी नहीं करता। शाओमैन को भी जोवान की बहुत टेंशन हो जाती है। फिर शाओमैन जोवान के घर जाती है। घर पर जोवान मिल जाता है। शाओमैन उससे पूछती है तुम अपनी मॉम के कॉल रिसीव क्यों नहीं कर रहे, तुम्हें पता है उन्हें तुम्हारी बहुत टेंशन हो रही है। वो घर पर भी आई थी और तुम घर पर होकर भी उनसे नहीं मिले, क्यों? जोवान कहता है क्योंकि मैं उन्हें देखना नहीं चाहता। शाओमैन पूछती है जोवान तुम कब से इतना नाटक करने लगे? फिर शाओमैन जोवान को हक करती है और उसे समझाती है कि वो अब अपनी मॉम से गुस्सा ना हो। जोवान कहता है मैं अपनी मॉम से गुस्सा क्यों ना हूँ, और तुम जब छोटी थी तो तुम भी तो अपनी मॉम को गुस्सा दिलाती रहती थी ना अपनी हरकतों से। शाओमैन ये सुनकर चौंक जाती है और जोवान से पूछती है ये तुम्हें कैसे पता? जोवान कहता है मैं अपनी बालकनी से देखता रहता था। शाओमैन कहती है तो क्या तुम तब से मुझ पर नजर रखी हो जब तुम सिर्फ बच्चे थे? शाओमैन पिलो लेकर जोवान को मारने लगती है। उन दोनों में पिलो फाइट स्टार्ट हो जाती है। देन जोवान शाओमैन को पकड़ता है और किस करता है।
उसी टाइम पिलो फाइट की वजह से फेदर रेन भी हो रही थी। देन शाओमेन जोवान की मॉम से मिलने उनके घर जाती है, जहाँ वो उसकी मॉम से कहती है कि वो जोवान के साथ नाइसली बिहेव करें, उसे अच्छे से ट्रीट करें। जोवान की मॉम कहती है, मेरे और जोवान के बीच कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस प्रॉब्लम तुम हो। अगर तुम उसे छोड़कर चली जाओगी तो उसकी लाइफ और अच्छी हो जाएगी। शाओमेन कहती है, जोवान ने मुझसे कहा है कि मैं उसकी लाइफ में हैप्पीनेस लाती हूँ। मैं जोवान के वर्ड्स पर बिलीव करती हूँ और उसकी हैप्पीनेस के लिए मैं उसे छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी। ये कहकर शाओमेन चली जाती है। अंदर रूम में जोवान के डैड भी थे और वो शाओमेन की बात सुन लेते हैं। तो वो बाहर आकर जोवान की मॉम से कहते हैं, मैं समझ गया कि जोवान ने शाओमेन को चूज करके कोई गलती नहीं की। शाओमेन की बात अब तो जोवान की मॉम को भी समझ आ जाती है। नेक्स्ट डे वो जोवान से मिलने यूनिवर्सिटी जाती है और उससे कहती है, सिर्फ शाओमेन ही है जो तुम्हारे लिए सही है, इसलिए अब मैं तुम्हारी रिलेशनशिप के अगेंस्ट नहीं हूँ। जोवान बहुत खुश हो जाता है, पर उसकी मॉम उससे कहती है कि भले ही मैं अब तुम्हारी रिलेशनशिप के अगेंस्ट नहीं हूँ, पर तुम्हें अपनी रिलेशनशिप आनिंग की फैमिली और स्पेशली आनिंग के साथ सेटल खुद ही करनी होगी। जोवान अपनी मॉम की बात समझ जाता है। देन जोवान आनिंग के घर जाता है और उसके पेरेंट्स से कहता है कि जब तक आनिंग ठीक नहीं हो जाएगी वो उसका ख्याल रखेगा। वो सब मान जाते हैं। आनिंग अपनी इनकैपेसिटी का पूरा फायदा उठाती है। जोवान शाओमेन को आनिंग का ख्याल रखने वाली बात भी बता देता है। शाओमेन उसकी बात समझती है और उसे आनिंग का ख्याल रखने की परमिशन दे देती है। डेली क्लास के लिए जोवान आनिंग को घर से लेकर आता और उसे घर छोड़ने जाता। अब तो जोवान शाओमेन से ज्यादा आनिंग का बॉयफ्रेंड लगता है। लीना और ल्यूदा शाओमेन से कहती हैं कि वो जोवान और आनिंग पर ज्यादा ट्रस्ट ना करे, पर शाओमेन उससे कहती है कि उसे जोवान पर पूरा भरोसा है, कोई उसे उससे छीन नहीं सकता। इधर लीनाना और यांग का ब्रेकअप हो जाता है, क्योंकि लीनाना को रियलाइज होता है कि यांग उसे लाइक ही नहीं करता, बस वो उसका यूज कर रहा है शाओमेन को जेलस करने के लिए। यांग भी उसे कंफर्म कर देता है कि वो उसे लाइक नहीं करता, वो सिर्फ शाओमेन को ही लाइक करता है। लीनाना को शाओमेन पर बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि उसे लगता है कि उसका और यांग का ब्रेकअप शाओमेन की वजह से हुआ है। लीनाना शाओमेन से बदला लेने का मन बना लेती है, इसलिए वो शाओमेन के पास जाती है और उससे कहती है कि टीचर ने मुझे कहा है कि तुम मेरी हेल्प करो डेड बॉडीज को क्लासरूम से हटाने में। कल मॉर्निंग की क्लास स्टार्ट होने से पहले शाओमेन उसकी बात मान जाती है और उसके साथ जाने लगती है। तभी बाहर कैंपस में उन्हें ल्यूदा मिलती है और वो शाओमेन से पूछती है कि वो कहाँ जा रही है। शाओमेन उसे सब बता देती है, तो ल्यूदा भी उनकी हेल्प करने की कहती है, पर लीनाना उसे मना कर देती है और शाओमेन को अपने साथ ले जाती है। और इसी के साथ पार्ट 14 एंड होता है।